जो है हमारे इंतजाम पूरे हो जाएंगे। आप अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार भाई और बहनों, बुजुर्गों, दोस्तों। यहाँ पे जो थोड़ी बातें जो है आप लोगों के सामने रखने के वास्ते मैं कोशिश करूँगा, क्योंकि टाइम भी बहुत तो ये हो रहा। बहुत सारे लोग आप लोगों के सामने बहुत सारे मसाइल के बारे में जो है और बहुत सारे इश्यूज आपके सामने रखे, लेकिन अहम बात यह है कि आज तेलंगाना में मुद्दा इलेक्शन का जो है अब कल जो है दिसंबर में होने वाला है। ठीक है, इलेक्शन जो होने वाला है, फिर अलग अलग पार्टियां जो है अलग अलग एजेंडा और झंडा पूरा लेके आपके सामने आएंगे। अब तक जो है सिंह साहब बता रहा था, आप लोग जो है पार्टी को मत देखो, मगर ये बात याद रखना, पार्टी को मत देखो मगर जो है पार्टी का पॉलिसी की देखो, पॉलिसी की देख के वोट देने की जरूरत है। मगर आदमी को भी देख सकते, मगर पॉलिसी अगर वसूल सही नहीं रहा, वो आदमी जो है अच्छा जो है हुकूमत नहीं चला सकते। वसूल को देखना चाहिए। इसलिए जो है चंद बातें जो है आप लोगों के सामने रखने के वास्ते मैं कोशिश करूंगा। आप लोग जानते एक्चुअली जो है तेलंगाना की इलेक्शन जो है अभी नहीं रहना था, क्योंकि अप्रैल में आने के चांस थे, क्योंकि अप्रैल तक जो है केसीआर साहब को जो है हम सब लोग जो है उसको मैंडेटरी दिया गया, वोट डाला गया, आप जो है मार्च तक जो है हुकूमत करो बोल के। मगर केसीआर साहब ने जो है बीच में छोड़ के, जो 9 महीने पहले जो है उन्होंने हथियार छोड़ के जो है फिर पब्लिक के सामने आ गया, मेरे को वोट दो बोल के। मगर जो क्यों डालना वोट का अहमियत क्या है, किसको वोट डालना है? अगर वोट डालना है तो आप लोग जो है आज तेलंगाना में जितने जो है पब्लिक आवाम है, आवाम को जो है आप लोग दिए सो जो है वादा, जो वादे आप लोग करे थे, वो वादों के जो है आप लोग कितने निभाया, कितने कर सके, कितने जो है आवाम को जो है फायदा पहुंचाया, इसका बारे में भी डिस्कस होना चाहिए। मगर केसीआर साहब इसका बारे में डिस्कस नहीं कर रहे। चंद्रबाबू नायडू को गालियां दे रहा, मगर दूसरा कांग्रेस वालों को गालियां दे रहा। वो गालियां देने की जरूरत नहीं है। आप 4.5 सालों में जो है तेलंगाना आवाम के लिए क्या किया, कैसा किया, कितना तरक्की किया, उसका बारे में आप बात करो। तेलंगाना किस लिए बना, तेलंगाना किस लिए जो है जद्दोजहद करे, तेलंगाना की आवाम जो अगर तेलंगाना आए तो हमारा घरों में नौजवान बच्चों की नौकरियां आएंगे बोल के सोचा बहुत सारे लोग। मगर तेलंगाना बनने के बाद 4-4.5 साल के बाद आप कितना लोगों की नौकरियां दिए, कितने घरों में नौकरियां दिए? आपने कहा था घर घर को एक नौकरी देंगे, मगर जो है कितने घरों में नौकरियां आज मिले, कितने लोगों की नौकरियां दी आप? मगर उन्होंने नौकरियां अब तक नहीं दे सके। अब तक जो है उन्होंने जितने वादा किया उतने नौकरियां जो है नहीं दे सके। फिर ऊपर से जो उल्टा वादा ये कर रहे, आज जो है फिर तेलंगाना की अवाम फिर एक मरतबा मेरे को मौका दो बोल के फिर पब्लिक के सामने आ रहे। आप सब जानते वहां पे मोदी साहब के गोद में बैठा इन्होंने जाके, मोदी साहब को जो है यहाँ पे एमआईएम के साथ रहा, वहां जाके मोदी के साथ रहा। मोदी और एमआईएम ये अलग एक फिरकावाना ताकतें हैं, वो दूसरा एक वो उन भी मजहब का नाम से जो है वोट लूटने के वास्ते कोशिश कर रहे। मगर आज वहाँ हिंदुओं के नाम से, हिंदू मजहब का नाम से वोट लूटने के लिए मोदी कोशिश कर रहा। यहाँ पे वो यहाँ एमआईएम मुसलमानों की मजहब का नाम से यहाँ पे वोट लूटने के लिए। मगर ये दोनों लल्ले थे जनरली। अभी लक्ष्मण साहब, मोदी साहब कभी भी जो है बात करें तो एमआईएम को गालियां देते, एमआईएम जो है बीजेपी का गालियां देते रहते। मगर दोनों जाके केसीआर का जो है दोनों जो है हाथों में बैठ गया। कैसा जमा आपका दोनों का, क्या है उसका पीछे वजह क्या है? क्या किया आप लोग जो है इतने दिनों में? मोदी साहब सेंट्रल में क्या किया था? उन बोल रहा था, अभी बोल रहे हैं, अभी भी बोल रहे हैं हम सबका साथ है, सबका विकास है बोल के। फिर किसको विकास करा आपने? नोटबंदी करके जो है तकरीबन 40 लाख लोगों की नौकरियां चले गया, जिंदगी तबाह हुआ, उतना लोगों की जो है नुकसान करे आप।
नोटबंदी से किसको विकास हुआ आप सब लोग जानते हैं। कैसा हुआ नोटबंदी हुआ तो हम लोग जो है महीनों भर एटीएम के सामने, बैंकों के सामने 2000 के लिए, 1000 के लिए, 1 रुपया के लिए कितना तड़पा, कितना जो है परेशान हुआ। ये परेशानी को जो है कौन जवाब देने वाला है? क्या कहा उन्होंने? काला धन जो है लाने वाला हूं, अगर नोटबंदी करे तो काला धन जो भी जितना है वो पूरा जो है आवाम के हाथ में आएंगे। मगर कहाँ है काला धन? कहाँ से लाया? किसके हाथ में आया? किसके हाथ में दिया? कहाँ से मिला? 1 पैसा लाया काला धन? कुछ भी नहीं, काला धन नहीं। मगर जितने बड़े बड़े जो सरमायादार है, जितने बड़े बड़े पैसा वाला है, उनका जो है बैंकों में, उनका घरों में बहुत बड़ा जो है बंडल्स, नया नोटों की बंडल्स देखा आप लोग। मामूली आम आदमी जो है बैंक का सामने, एटीएम का सामने तड़प रहे, मगर बड़े बड़े पैसा वालों की घरों में बंडल्स, लाखों की, करोड़ों की जो है नया नोटों की उनका घरों में है। रिजर्व बैंक से डायरेक्ट उनका घर को गया। फिर किसका सेवा में करे आप नोटबंदी? पैसा वालों की सेवा का वास्ते करे। पेटीएम का जो है उनका आमदनी, पेटीएम का आमदनी 13,000 टाइम्स बढ़ गया उनका पेटीएम का आमदनी। नोटबंदी के बाद रिलायंस का आमदनी, रिलायंस वाला की आमदनी जो है 300 गुना जो है उनका बढ़ गया उनका। फिर किस लिए आम लोगों के लिए नोटबंदी करे आप? नहीं तो जो है पैसा वालों के लिए करा, पैसा वालों की पैदा करने के वास्ते करा। यही एक सवाल पूछना है। उन जो है 50 दिन के अंदर, अगर नोटबंदी के बाद उन्होंने कहा था मोदी साहब 50 दिन के अंदर अगर ये नोटबंदी का जो है फल नहीं मिले तो, अगर मैं गलती समझा खरा बोल के आप लोग समझे तो मेरे को जो है चौरस्ता के अंदर जो है हम कह रखो ये करो बोल के मैं लटका दे तुम कोर्ट के बोले थे। मगर जो है कितना साल हुआ? 3 साल हो रहे। कब लटका जाते हो लोग चौरस्ता में? क्या किसको फायदा हुआ क्या नोटबंदी से? किसी को पैदा नहीं हुआ। मगर क्या आपको गलती किया बोल के आपका रिजर्व बैंक, आपका एमपीस, आपका एमएलए हर जगह यही बात कह रहे, नोटबंदी जो है तो आप करे, पूरा पब्लिक को सताया आप, इसलिए जो है उसको जवाब दो बोले तो उसके लिए जवाब देने के लिए रेडी नहीं। मगर देश तरक्की में है बोलते। कहाँ है तरक्की? कहाँ है तरक्की? पेट्रोल का रेट कितना है? पेट्रोल का रेट में तरक्की है, डीजल का रेट में तरक्की है, गैस का रेट में तरक्की है, मगर तरक्की पब्लिक का जिंदगी में नहीं है। अभी कोई मिल रहे हैं सस्ता में मिल रहे हैं क्या? उन्होंने कहते थे अरे महंगाई को जो है ज्यादा दाम बढ़ रहे, इसके लिए अलग बजट करके उसके ऊपर कंट्रोल रखूं मैं बोल के वादा किया। मगर कहाँ कंट्रोल है? कंट्रोल है क्या? हर चीज का जो है दाम बढ़ती जा रहे एक तरफ से, मगर उसके लिए जवाब नहीं। दूसरा तरफ से नीरव मोदी, ललित मोदी, चौकसी, विजय माल्या, ऐसा लोग जो है हजारों करोड़ जो है रुपया जो है बैंकों के में लूट के जो है लंदन चले जाते, फ्रांस को चले जा रहे, इधर उधर भाग के चले जा रहे, मगर जो है उन लोगों की पकड़ने के लिए उनके पास जो है कोई टाइम नहीं। मगर दूसरा तरफ से क्या कर रहे हैं उन्होंने? मजहब के नाम से दलितों के ऊपर, मुसलमानों के ऊपर हमला करते जा रहे। गाय को यहाँ पे काटे, नहीं तो फलाना जगह जो है जानवर को काटे, फलाना जगह इसको काटे बोल के मुसलमानों के ऊपर, दलितों के ऊपर यहाँ पे हमला करने के लिए उनके पास जो है सेना है, उनके पास जो है उसका जो है क्या बोलते हैं आर्मी को रखा। मगर जो है जो देश को लूटने वाला, देश को लूट के जो है बाहर जाने वालों को रोकने के लिए इनके पास कोई आर्मी नहीं है। क्या आपको मालूम नहीं? विजय माल्या खुद कहा मैं अरुण जेटली से बोल के ही मैं चले गया। क्या अरुण जेटली के ऊपर जो है आप क्या एक्शन लिया? ललित मोदी जो है सुषमा स्वराज का जो है उसका सिग्नेचर के ऊपर ही उन चले गया बाहर, उसके ऊपर क्या एक्शन लिया? आज राफेल डील उन्होंने बोलते रहते हम सबसे जो है देशभक्त है, हम सबसे बड़ा देश प्रेमी है, मगर देश प्रेमी आपका देशभक्ति कैसा हो रहा अभी राफेल डील में? इससे पहले एक जो है क्या बोलते बोफोर्स का जो है सिर्फ 60 करोड़ का जो है
घोटाला था। मगर आज जो है 60,000 करोड़ रुपयों की 60,000 करोड़ रुपयों की जो है वहाँ पे जो है मिसयूज कर दिया गया राफेल डील का नाम से। उन्होंने कह रहे मेरे को देश का, अगर देश के ऊपर अच्छा मोहब्बत रहे तो आप जो है अनिल अंबानी को आज जो है छोटा क्या बोलते हैं उसको, एक पुतला तैयारी करने का जो है, छोटा गुड़ी का हेलीकॉप्टर तैयारी करने का भी फैक्ट्री नहीं है उनको। मगर वैसा आदमी को जो है एयरफोर्स का जो राफेल जो एयरफोर्स का जो जहाज है उसको तैयारी करने के लिए उसको पैसा देता पैसा का है। इसलिए जो है उन्होंने राफेल डील का पैसा पूरा जो है खा के दिन जो है इलेक्शन में लगाने के वास्ते उन कोशिश कर रहे। उनका कटआउट्स के लिए, उनका जो है इसके लिए, उसका जो है पूरा ये करने के वास्ते प्रोपेगेंडा के लिए 4,000 करोड़ रुपया जो है इन्वेस्ट करा। मगर जो है माइनॉरिटीज के लिए उनका बजट कितना है मालूम, सिर्फ जो है 3,000 करोड़ रुपया। उनका प्रोपेगेंडा के लिए 4,000 करोड़ रुपया, मगर माइनॉरिटी डेवलपमेंट के लिए उनका 3,000 करोड़ रुपया। दलितों के ऊपर जहां भी आप पूरा जो है यूपी में वही हाल है, राजस्थान में वही हाल है, गुजरात में वही हाल है, मध्य प्रदेश में वही हाल है, जो दलितों के ऊपर हमला हो रहे। दलितों के ऊपर जब हमला होंगे उसको जो है उसको रोको, उसके ऊपर जो है ये करो बोल के वहां जुलूस निकाले तो जुलूस के ऊपर जो है वो ओपनली आके उनका लोग जो है बंदूक उठा के उनके ऊपर जो फायरिंग किया। सुप्रीम कोर्ट का नाम से उन लोगों के SC ST जो एक्ट है वो एक्ट को ये करने के वास्ते जो है कोशिश कर रहे हैं। इसलिए जो है उसका ऊपर भी आज मोदी दलितों के खिलाफ, मुसलमानों के खिलाफ, BCs के खिलाफ, सारे अवाम के खिलाफ जो है काम कर रहे हैं। उसके साथ जाके आज KCR उनका गोद में बैठे। और उसके साथ साथ यहाँ पे भी, यहाँ तेलंगाना के भी वही हाल है। तेलंगाना में भी आप सब लोग जानते, हम तेलंगाना की ग्रेटर हैदराबाद इलेक्शन का टाइम में उन्होंने कहा हैदराबाद में उनको मालूम ये हुआ बहुत सारे लोगों को रहने के लिए घर नहीं है, यहाँ पे किराए का घर पे रह रहे। इसलिए जो है ये मुद्दा अगर लिए तो हमको फायदा होता बोल के मैं तेलंगाना में बेघर लोगों को यहाँ पे हैदराबाद में खासकर जो है डबल बेडरूम घर बना के दूंगा बोल के वादा किया। हम सब लोग ये सोचे थे अरे बहुत अच्छा है, सबको डबल बेडरूम मिलेंगे, डबल बेडरूम रहे तो अच्छा रहता। उन्होंने कहा था, उन्होंने ये कहा कांग्रेस वाला जो है इंदिरा महल बोल के दिया, उसमें वो बहुत छोटा है, एक कमरा में जो है अगर कोई आपका रिश्तेदार आए तो कोई परिवार आए तो कहाँ रहते जी, आप लोगों को वो इससे ये नहीं होता, इसलिए जो है मैं डबल बेडरूम घर बना के दूंगा बोल के वादा किया। ठीक है, हम सब जो है उनका एक सीट भी नहीं थी यहाँ पे हैदराबाद म्यूनसिपालिटी में, एक सीट भी नहीं थी, एक कारपोरेटर भी नहीं, वो लड़ने के लिए रेडी भी नहीं थे, इलेक्शन में भी नहीं लड़ा। मगर अचानक जो है उनको डबल बेडरूम वादा देखकर उसके ऊपर जो है खुशी होके सारे हैदराबाद की आवाम वो एक तरफा वोट देके जो है 100 कारपोरेशन सीटा उसको जिताया। मगर 100 कारपोरेशन सीट जीत के उनका जो है मेयर बने, उसका जो है डिप्यूटी मेयर बने, उसका MLA से उसका मिनिस्टर उन्हीं है, CM भी उन्हीं है। मगर कितने लोगों को जो है उसका डबल बेडरूम घर मिला, कितने दिया उन्होंने डबल बेडरूम करा, कितने बना के दिया। अपने को बनाने के वास्ते उनके पास बजट नहीं है, मगर उन्होंने CM का नाम से, CM कैंप ऑफिस का नाम से प्रगति भवन है, प्रगति भवन को जो है 150 कमरा की बहुत बड़ा जो है बिल्डिंग बना लिया। बना लेके उसमें कैसा करा उन्होंने, और उसमें एक बाथरूम भी बना लिया उन्होंने। वो बाथरूम बुलेट प्रूफ का बाथरूम है। अरे बाथरूम में कौन आते जी, किसको मारने के लिए बाथरूम में आते क्या? हमको नहाने के लिए नहीं, रहने के लिए करने बोले तो हमको पैसा नहीं है, मगर उसको बुलेट प्रूफ बाथरूम बनाने के वास्ते पैसा है। अरे किसका पैसा है? वो हमारा बाप का है। ये तेलंगाना अवाम की है, तेलंगाना मेहनत करे सो ये अवाम की पसीना से जो निकले से पैसा है, जिसको जो है पूरा बर्बाद कर रहे, मिसयूज कर रहे, गलत तरीके से उसको खर्च कर रहे। इससे जो है हम BLF का तरफ से यही डिमांड कर रहे हैं, BLF यही करने वाला है आने वाला दिनों में।
बीएलएफ जो है जितने लोग बेघर है तेलंगाना में, मेरे ख्याल से हैदराबाद में 7 लाख लोगों के रहने के वास्ते घरा नहीं है, 7 लाख खानदानों की रहने के लिए घरा नहीं। और अतराफ पूरा तेलंगाना में तकरीबन 20 लाख लोगों को जो है रहने तक घरा नहीं, किराए का घर में रह रहे। वैसे सारे गरीब लोगों को जो बीएलएफ का तरफ से वादा ये है, उन लोगों की जो है कंपलसरी घर बना के देने के लिए बीएलएफ वादा किया, वैसा जो है उसका मैनिफेस्टो में रख रहे हैं आज। और उसके साथ साथ आज केसीआर साहब जो वादा किया, अगर जो है आज खवातीन लोगों के वास्ते उन बार बार बोलते रहते, अरे तेलंगाना तल्ली बोलते, बहुत इज्जत है मेरे का, औरत लोगों के ऊपर बहुत इज्जत है, मोहब्बत है बोल के बोलते रहते, मगर जो है आज तक कैबिनेट में एक औरत को भी वहाँ पे चांस नहीं, कोई लेडीज नहीं है वहाँ पे। लेडीज को क्यों मौका नहीं दिया? क्यों वो लोग हुकूमत नहीं कर सकते, नहीं चला सकते? अरे देश का जो है पार्लियामेंट को चला रहे, प्रेसिडेंट भी बने, मगर यहाँ पे कैबिनेट में एक कम अज कम जो है एक मिनिस्टर भी लेडीज को नहीं रखा। औरतों के ऊपर हमला होते जा रहे, मजहब का नाम से कास्ट का आधार पर भी हमला होते जा रहे हैं। हम देखे कास्ट का आधार पर जो है वहाँ पे मिर्यालागुड़ा में एक दलित बच्चा एक जो है इसको कॉमेडी जो है उसका जो है शादी किया बोल के ओपनली आके जो है उसका कत्ल किया गया, सब लोग देखते ही रहे। मगर उसको जो है रोकने के वास्ते गवर्नमेंट की तरफ से क्या कोशिश किया, वो एक ही नहीं, अब तक 20 जगहों पे जो है ये 4 साल में 20 लोगों को जो है मजहब का या कास्ट का आधार पर जो है उस लोगों को कत्ल किया गया। ऐसा है, इससे पहले नहीं चलते थे ऐसा तेलंगाना में ऐसा मर्डर करना, ऐसा ओपनली ये करना नहीं थे। मगर केसीआर आने के बाद जो जात का आधार पर, जात का नाम से जो है मारने की एक ताकत इसलिए मिला, उनका जो है वो मिनिस्टर, उनका मिनिस्टर्स, उनका एमएलए पूरा जो है कास्ट का जो है सप्रेशन को मान रहे वो लोग, कास्ट का जो है जात का जो नाम पे जो है जुल्म को वो लोग मानते जा रहे हैं। इसलिए हम ये भी देखना चाहिए, जो कास्ट का आधार पर, मजहब का आधार पर जो वोट मांगने वाला, वो इसका आधार पर जो है वोट को लूटने वाला कभी भी जो है तरक्की नहीं करेंगे, तरक्की उनका उसमें नहीं रहता। इसलिए जो है उसको सोचना, SC ST BC माइनॉरिटी लोग उसका बारे में सोचना चाहिए। और उसके साथ साथ एक जो है कल के दिन ये भी आएंगे, उन्होंने KG2 PG बोला, मगर KG2 नहीं है, PG नहीं है, कुछ भी नहीं है। अगर एक तरफ मैं ओल्ड सिटी में बहुत सारे जगहों पे दिखते हुए देखा, बहुत सारे गवर्नमेंट स्कूल जो है बंद होते जा रहा, उर्दू मीडियम स्कूलों में जो है टीचर्स नहीं है, रिक्रूटमेंट नहीं है, जो स्कूल पुराना हो गया, गिरने के लिए बिल्डिंग रेडी है, वहाँ पे स्टाफ नहीं है, सही बच्चों की सही सहूलत नहीं है, फिर जो है KG2 PG कहाँ से मिलेंगे? आप कहाँ से आते, कैसा मिलेंगे? क्या ओल्ड सिटी का, हैदराबाद का जो है आप कितने स्कूल, नया स्कूल खोले, कितने जगहों पे जो है आप नया टीचरों के रिक्रूटमेंट करें, कितना जो है लोगों को नया बच्चों को स्कूल में दाखिल किया, वैसा कोई जो है इसके पास नहीं है। इसलिए हम ये पूछ रहे हैं कि अगर जो है KG2 PG उसका मादरी जबान में, जो उर्दू में बात करने वालों को उर्दू में, तेलुगु में बात करने वालों को तेलुगु में, अंग्रेज भी मिला के जो है उन लोगों को KG2 PG फ्री एजुकेशन जो है BLF का तरफ से देना बोल के अभी मैनिफेस्टो में रख रहे हैं BLF। और उसके साथ साथ और लेडीज बच्चों की, औरत बच्चों की जो पढ़ाई बहुत कम लेवल पे है, खासकर जो है मुसलमानों में वही हाल है, दलितों में वही हाल है, BCs में भी वही हाल है। फिर जो है उन लोगों की पढ़ाई के बारे में तवज्जो देंगे बोल के सदुल्ला सावित्री का नाम से अगर एक औरत बच्ची 10 तक पढ़ी तो उसको पास हुए तो फौरन उसका अकाउंट में जो है 50,000 रुपया जो है डिपॉजिट करने के लिए BLF जो है एक प्लान बना रहे। और उसके साथ अगर इंटर तक पढ़े, इंटर पास हुए तो 1 लाख रुपया, अगर इंजीनियरिंग में इनको सीट है तो 5 लाख रुपया, मेडिसिन में अगर सीट है तो 25 लाख रुपया जो है औरत बच्चियों की जो पढ़ाई के वास्ते मदद करने के लिए BLF रेडी है। और उसके साथ साथ और एक स्कीम ये बनाया, जो बेरोजगार नौजवान
जब इंटरमीडिएट तक पढ़ के उनको कोई काम करने के लिए ये नहीं मिल रहे। उसको जो है अगर इंटर तक पास हुआ वो बच्चा, अगर उनको नौकरी नहीं मिले या प्राइवेट या गवर्नमेंट जहाँ भी काम नहीं मिला, उसको जो है हर महीना जो है 3000 रुपया उनको जो है देने के वास्ते BLF उसका जो है कोशिश कर रहे हैं अभी मोदी डालेंगे। और उसके साथ साथ अगर डिग्री तक पढ़े सो बच्चे को डिग्री पास हो के अगर खाली है उनको नौकरी नहीं मिले तो उसको 5000 रुपया जो है महीना जो है उनको अलाउंस देने के लिए भी BLF का तरफ से कोशिश हो रहे है। और उसके साथ और जो है उन्होंने कह रहा था मैं जो है डिजेबल पर्सन्स को मैं 1500 रुपया दे रहा हूँ कि KCR बोल रहे। हम ये डिमांड कर रहे BLF का तरफ से भी यही वादा है। BLF अगर हर डिसेबल पर्सन को 5000 रुपया महीने पेंशन देने के लिए यह BLF का तरफ से ये भी एक वादा है। और ज़ईफ लोगों को और बूढ़े लोगों को उनका भी घर में दो। अगर अभी ऐसा है अगर मियाँ को आया बीवी को नहीं आता, अगर कोई दूसरे को आया और एक को नहीं आता, वैसा नहीं। एक घर में जो भी 60 साल उनका ये आया उसके लिए पेंशन देने के लिए भी BLF का तरफ से कोशिश कर रहे हैं। यही चंद जो है डिमांड्स, यही जो है थोड़े वादे BLF तरफ से जो है पब्लिक में ले जाना, पब्लिक में डिबेट करना, मजहब का नाम से कास्ट का आधार पर जो है कोशिश करने वालों की शिकस्त देना बोल के यहाँ बहादुरपुरा में कॉन्स्टिट्यूंसी में भी BLF का तरफ से कल के दिन जो है यहाँ पे भी कॉन्टेस्ट करने वाला है। BLF का तरफ से यहाँ पे उम्मीदवार आएंगे, उसको जो है जिताने के लिए आप सब लोग यही मदद देना। और उसके साथ साथ एक बात याद रखना, एक छोटा सा कहानी है। वहाँ पे क्या हुआ बोले तो एक मौका ऐसा रहता, एक आदमी जो है एक जगह नौकरी करते पूरा जो है महीना मेहनत करके जो है सैलरी उठाया, उनको तनख्वाह मिला, तो जेब में रख के आके जो है RTC बस में चढ़ के वो देखा, वो पिक पॉकेट देख के जो है उनको देख के उनका बगल में बैठा हल्लू जो है उसका जेब का पैसा काट के जो है जेब में रख लिया। इतने में जो है कंडक्टर आया, अरे टिकट बोल के पुकार रहे, ये जेब में रखा, जेब का एक पैसा भी नहीं है, क्या करना, उन्हें इधर उधर तड़प रहे। इतने में जो है सब लोग पूछ रहे हैं कि पैसा नहीं है बोल रहे कहते। ये बाजू में है सो जो जेब काटा उन्होंने, अरे क्या लोग हैं तुम लोग जो है उन्होंने पैसा के लिए इतने तड़प रहे, कंडक्टर साहब मैं 10 रुपया ले लो, उसका तो टिकट दे दो कोटी तक जो है बोल के उनको टिकट दिलाया कहते। दिला के जो है वो कोटी में दोनों उतर गए तो वो टिकट दिलाए सो उनको जो है इन भगवान मान रहे। अरे बहुत अच्छा करे जी, कितना नेक इंसान है, आपसे बड़ा कोई नहीं है, आप बहुत बड़ा इंसान है बोल के। हमारा हालत भी वैसी है, ये 5 साल हमको लूट के जाते, पूरा जो है ये करते, और लास्ट टाइम में जो है आपका नहीं, आप लोग नहीं लेते, मेरा ये मीटिंग में आया बोले तो आप लोग पैसा लेने वाला नहीं, मगर बाहर ऐसे बहुत सारे लोगों को जो दे रहे वैसे जो है 5 साल लूट के इलेक्शन का टाइम में 1 नोट देते, थोड़ा निवाला खिलाते, उसको देख के अगर हम उसको भगवान मान के, उनको बहुत बड़ा महान मान के हम वोटा डालते जा रहे, हमारे ऊपर बैठ के वो लोग जो है हुकूमत चलाते जा रहे। यही बात याद रखते हुए आप लोग आने वाला दिनों में घर में जो है गली में जो है हमारा BLF का नारा यही है, तेलंगाना में सामाजिक जो है इंसाफ होना चाहिए और बहुजनों की जो उनका पावर में आना चाहिए। SC ST BC MBC माइनॉरिटी लोग जो है मुसलमान या क्रिश्चियन ये सारे मिल के जो है हम सब ये कहे बोल के तख्त में आने के लिए कोशिश करना। अगर हम लोग जो है 90% है, 90% रहने के बावजूद भी हम तख्त को दूर है, और उसके बाद जो है MLA गिरी MP गिरी जो भी जितने जो है पावर पॉइंट्स है उसका दूर है, वो दूर को खत्म करना चाहिए। हम जो है रूल जो ये करने का हमारा हाथ में है, उसको बदलने की वो तो ये भी हमारा हाथ में है। ये हथियार वोट ऐसी है, बाबा साहब अम्बेडकर ने ये कहा, मैं हमारा जो है पूरा जो है आवाम को, हमारा इंडियंस जितने भारतीय लोग हैं नागरिक हैं उन लोगों की मैं बहुत बड़ा हथियार दे रहा हूँ उनका हाथों में। वो हथियार ऐसी हथियार है
वो उसका जो है तकदीर बदल सकते, बहुत बड़े लोगों की जो है जिंदगियों की बदल सकते। अगर वो लोग सही इस्तेमाल करके उन लोगों की जो है पूरा तकदीर को बदलने के लिए कोशिश करता, नहीं तो जो है उसको गुलाम की जैसा किसी को दे के फिर गुलामगिरी करता। उसका यूज़ करने की तरीका में है, अगर सही तरीके से यूज़ करें तो उससे बहुत पैदा होंगे। उन्होंने कहा मगर जो है अपने 60-70 सालों से पूरा जो है हमने जमहूरियत को देखे तो जमहूरियत ऐसा हो रहे, जो पैसा है सो लोगों के हाथ में पूरा जमहूरियत चले जा रहे। एक ज़माने में पार्लियामेंट में 1 करोड़ रुपया ऐसे लोग बहुत कम लोग रहते थे, मगर आज जो है एमपीओ में पूरा जो है एमपीआं 540 लोग जो है एमपीस है, एमपीस में जो है 300 लोग जो है 1000 करोड़ों की मालिक है। वो लोग 300 लोग इंडिया जो है बन के बैठा। यहाँ पे भी गली में या इधर देखो उधर देखो, या कारपोरेटर बनना है या छोटा गली का इधर बनना है तो करोड़ों रुपया लाखों रुपया जो है खर्च कर रहे हैं आजकल, पूरा पब्लिक को गुमराह करने के लिए, पब्लिक को जो है गलत रास्ते में लाने के वास्ते, फिर जो है वो थोड़ा इन्वेस्ट करके फिर पैसा वापस लेने के वास्ते एक बिजनेस की जैसा पॉलिटिक्स को बनाया। इसलिए इसको खत्म करना है तो हम सब लोग मिलके एक गुट्टी बन के सही तरीका से घर घर में जो है गली गली में जो है बीएलएफ का एजेंडा को ले जाओ। बीएलएफ का जो है नारे जो भी है सबका इंसाफ के वास्ते सही तरीका से जो है उसको काम करने के वास्ते अपने से एक को एमएलए या बनाओ, एमपी बनाओ, कारपोरेटर बनाओ, बना के अगर काम नहीं करे तो उसको गला पकड़ के पूछो कि उनका टायरा करके जो है पूछ सकते, वैसा ताकत अपने को मिलेंगे। यही चंद बातें जो है आप लोगों के सामने रखते हुए आप जो मौका दिया गया आप सब लोगों को शुक्रिया, धन्यवाद।